यार ये क्या हुआ? पता नहीं क्यों बंद हो गई वो वीडियो। अच्छी वाली लाइव चल रही थी। हाँ लाइव वापस हो गई है, लेकिन कोई पता नहीं कोई मसला हुआ है। आप बना तो रहो। माशाल्लाह भाई, ये 2 लाल गए, अब 2 सफ़ेद आ रहे हैं। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह। हाँ भाई वो चले गए अब। यार समझ नहीं आया, पता नहीं वीडियो क्यों बंद हुई वो वाली। अब क्या हुआ? अब पता नहीं वो पोस्ट हुई भी नहीं है या हो गई है नहीं हुई है। अल्लाह करे पोस्ट हो गई हो यार, इतनी लंबी वीडियो थी यार लाइव। खुद ही रुक गई थी वीडियो अभी। ले गया एक तो भाई। 4 हो गए हैं लाइक। क्या बोले? कुछ नहीं कुछ। अंकल माशाल्लाह यार, कितना खूबसूरत हसीन बछड़ा है यार। बछड़ा है। सर सर इनको बुला। अंकल अंकल ऐसे शेयर करिएगा सभी। फोकस पता नहीं क्यों आउट हो रहा है भाई। वीडियो सही आ रही है? मैं यहीं खड़ा रहा हूँ या वहीं सही था? जी जी, कराची में है ये बिल्कुल। पैकेज खत्म से पैसे मैं तो एक ही पे शुरू देख रहे हैं। नहीं नहीं यार, पता नहीं वो पैकेज ख़त्म नहीं हुआ था, कुछ और मसला हुआ था यार। पैकेज तो कुछ किया ही नहीं दोबारा, बस शुक्र है यार वीडियो अभी तक सही आ रही है लाइव यहाँ पर भी। तीन हसीनाएं हैं भाई, ये 3 हसीनाएं। अबे यार ये क्या फिर मसला हो गया? नहीं मिला है उसमें वीडियो।
कुछ भी नहीं हुआ। हाँ? अब अच्छे चल नहीं गई अब। पता नहीं पोस्ट हुई है। सही है भाई, दूसरे लाओ यार, ले आओ भाई, लाल बछड़े ले आओ। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह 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 भाई। आप सबसे दरख्वास्त है माशाल्लाह ज़रूर कहें भाई। जोड़ी देखें माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह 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 भाई। जोड़ियाँ देखें भाई माशाल्लाह, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह। उफ उफ, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह। तीनों भाग गए अपनी जगहों पे भाई, तीन भाग गए। ये बेचारा अकेला रह गया, हालांकि इसकी नखेल नहीं है लेकिन कंट्रोल में है माशाल्लाह। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह। भाई वो कोशिश कर रहे हैं, वो दोबारा लेकर आए वो सारे बछड़े भाग गए जो। ले आओ भाई, ले आओ। माशाल्लाह भाई, कैसा लग रहा है ये जानवर आप लोगों को भाई? माशाल्लाह भाई, BM आफरीदी माशाल्लाह। ऐसी रहना, ऐसी रखो, ऐसी रखो, ऐसी रखो। भाई असल में थोड़े से उनके लिए चीज़ नहीं है ना यार, वो लाइटों के नीचे, और ये जो मिट्टी अलग से लगाई हुई है ना, ये लोग खोल के ऐसे लाते नहीं है, ये अपनी जगह पे बंदे रहते हैं। और जो है ना वो माशाल्लाह यार, माशाल्लाह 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 भाई। लाइव आपको एंटरटेनमेंट हो रही है आपके लिए, आप माशाल्लाह फुल जो है वो एंटरटेन हो जाएंगे। आपको लाइव में ऐसी वीडियो दिख रही है जो आप देखते नहीं हैं। डिमांड क्या है कामरान भाई? डिमांड हमें नहीं पता, डिमांड नहीं ऐसे मालूम करते भाई। माशाल्लाह भाई, ये बछड़ियों का कलेक्शन आ गया एकदम भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अबे ऊपर देख। अच्छा करवाया होगा मैंने, कुछ भी नहीं करवाया खुद ही। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह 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 भाई। असल में ये प्रैक्टिस चल रही है मंडी में भी माशाल्लाह से, लोग ऐसे ही भगाते हैं ना बछड़ियाँ, बछड़ियाँ। तो वीडियो पता नहीं ब्लर क्यों जाती है। मज़ा आ रहा है यार भाई, बिल्कुल भाई, हमें मज़ा आ रहा है। बहुत बहुत मेहरबानी, कोई मसला नहीं भाई। सलाम वालेकुम अस्सलाम ईशान गौरी भाई। इरशाद भाई 8000 किस चीज़ के भाई? ब्लैक वेट करो हैं, लगभग है, पता नहीं प्राइस मालूम नहीं भाई। इरशाद भाई 5000 किस चीज़ के भाई? ये कराची की मंडी है। जी जी बिल्कुल, ये कराची की मंडी नहीं है अभी, ये बाड़ा है ये है। करते रहो भाई। माशाल्लाह माशाल्लाह, खूबसूरती देखें माशाल्लाह, कितनी ज़बरदस्त बछड़ियाँ हैं भाई। सारी एक लाइन में, हाँ बिल्कुल एक लाइन में ले आओ। नीचे बैठ जाओ, नीचे बैठ जाओ आप, सारे नीचे बैठो, बछड़े बैठ जाओ भाई, नीचे बैठ जाओ। पिक्चर तो ले मार। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह। पिक्चर भाई कैसी लगी आपको ये लाइव स्ट्रीमिंग, और ये कैसा लग रहा है आपको इनका काम? माशाल्लाह भाई, ये देखें
मज़ा आ गया भाई, बिल्कुल मज़ा आ गया आज। इंशाल्लाह मंडी में भी ऐसी प्रेजेंटेशन देंगे। माशाल्लाह भाई बछड़े आ गए भाई, माशाल्लाह हैवी ड्यूटी बछड़े हैं भाई सारे, माशाल्लाह। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह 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 भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई। सब नए देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। और सबसे दरख्वास्त है ज़रा बताएं कैसा लग रहा है आपको ये माशाल्लाह से लाइव, कैसी लग रही है वीडियो, जानवर कैसे लग रहे हैं आपको ये। बस वो जोश में आ गए यार, अब वो बस उनको गवाले जो है वो जोश में आ गए ज़रा, जान गलत किया उन्होंने, इतना भगा के लेके गए। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। शाइन देखें आप, कलर देखें बीच वाले का, वो देखें माशाल्लाह। उफ, उसकी बनावट देखें माशाल्लाह, ये देखें माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई माशाल्लाह माशाल्लाह। सीना देखें माशाल्लाह, बेहतरीन माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। ये देखें मैं माशाल्लाह, झागर देखें माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। अभी 80 तक गया था नहीं खत्म भाई। ये जिन जिनको पसंद आ रही है वीडियो यार शेयर ज़रूर करो भाई। जानवर जिनको पसंद आ रहे हैं वो शेयर ज़रूर करें भाई। यार ये बछड़े का माशाल्लाह बनाव है यार, माशाल्लाह। उफ, ये देखो सभी आ गया। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। भाई माशाल्लाह से बहुत जानवर है भाई माशाल्लाह से। आप तो मेरे ख्याल में अभी आए हो, अच्छा सलमान भाई है, सॉरी सलमान भाई तो देख रहे हैं काफ़ी देर से भाई। माशाल्लाह से अभी और हैं भाई, बहुत माल है माशाल्लाह, बहुत माल है। अब्दुल वहाब भाई किसका नंबर सेंड करना है भाई आपको? ठीक है भाई, दूसरे लाओ। माशाल्लाह भाई, ये अब 4 नए बछड़े आ रहे हैं। ये अलग ब्यूटी है भाई माशाल्लाह से। करंट बहुत करंट तो सही करंट तो करवा लो। मैं वो यही तो है बात, बोल रहा हूँ तुमको, अल्लाह पता नहीं क्यों बोल रहा। जज़ाक अल्लाह भाई। सलमान भाई मैं आपके अलावा भी वो जो लोग हैं उनको भी बोल रहा हूँ यार माशाल्लाह से, अब मज़ा आ रहा है ना यार, लोग आए और भाई माशाल्लाह भाई सारे बछड़े देखे भाई माशाल्लाह। वालेकुम अस्सलाम माद राशिद भाई, आप आज आए नहीं यार किसी भी लाइव में, आज खुद कहीं निकले हुए थे क्या? प्राइस शाकिर खान भाई, प्राइस तो पूछा नहीं है ऐसे, आप खुद आके विज़िट करें, जानवर पसंद करें फिर खुद प्राइस पूछें। अब्दुल अहद भाई आपने कुछ पूछा है जी तो बताएं, मैंने कुछ देखा नहीं आपका, शायद अब्दुल अहद का कोई मैसेज नहीं है भाई। अच्छा ये कराची की मंडी है आपने पूछा था ना, बताया तो था मैंने आपको, ये मंडी नहीं है, ये फार्म है भाई, ये कैटल फार्म है, BM कैटल फार्म, BM आफरीदी कैटल फार्म। जज़ाक अल्लाह सलमान मिर्ज़ा भाई, बहुत बहुत शुक्रिया भाई आपका इस मैसेज का। कोई मसला नहीं अम्माद भाई, वैसे आज तो इतवार था यार, आज भी आप बिजी थे।
खैर आज सुरती भी से भी कोशिश की लाइव करने की, वहाँ से भी कुछ ना कुछ हो ही गई थी, मगर आज अब यहाँ पे मज़ा आ रहा है भाई। यहाँ पे लाइव बहुत ज़बरदस्त हो गया भाई, बहुत मज़ा आ गया। अल्लाह का शुक्र है भाई, बिल्कुल ठीक ठाक। बस अब सर में दर्द बहुत हो रहा है बस। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह। कलर देखें, खूबसूरती देखें, माशाल्लाह। पिंक नोज़, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह। सारे भराई में है भाई, माशाल्लाह। बनाओ ज़बरदस्त है भाई, माशाल्लाह। शाकिर खान भाई, कुछ अंदाज़ा नहीं भाई, कुछ अंदाज़ा नहीं। मैं प्राइस ना पूछता हूँ ना ऐसे बताता हूँ भाई, हम पूछते ही नहीं भाई, तो क्या आपको बताए भाई। राबिया कमाल, क्या पूछें, क्या बताएं प्राइस आपको। प्राइस जो है वो आप आके ख़ुद विज़िट करें, ऑनर से पूछें। जनरेटर बंद होने वाला है भाई, सब रेडी हो जाओ। और जनरेटर बंद हो गया, प्लीज़ आप ज़रा वेट करें। बछड़े और भी हैं भाई, पेट्रोल डाल लें वो ज़रा। नीचे आ गया, नीचे बैठा था। नहीं इंशाल्लाह सब रहेंगे भाई, सब देखेंगे। बछड़े लाइन में बस खड़े हुए हैं भाई, ये जनरेटर पेट्रोल भर रहे हैं भाई। वालेकुम अस्सलाम, वालेकुम अस्सलाम भाई। बस अभी जनरेटर चलने वाला है इंशाल्लाह, 1 मिनट लगेगा। आप वेट करें ज़रा, इंशाल्लाह आपको दिल खुश हो जाएगा। आपका वेट करना है, आपको अच्छा लगेगा। सब्र का फल मीठा है भाई, वैसे ही हम सुनते हैं। और जनरेटर चल गया भाई, जज़ाकल्लाह भाई। आ जाएंगे सर। मंडी की कुछ अपडेट्स, अब्दुल्ला अहद भाई। मंडी बता दिया मैंने कितना, तो इन लोगों से पूछो ना यार भाई। देखें अभी वो बिज़ी हैं ऑनर। प्राइस वगैरह जो है ना वो आप आके विज़िट करें, ऑनर से ख़ुद बात करें, आपको इंशाल्लाह ज़्यादा अच्छा लगेगा, ज़्यादा फ़ायदा होगा। हम बिला वजह नहीं बताते भाई, ना हमें पता होते हैं। मंडी की कुछ अपडेट्स, अभी तक भाई कोई काम वाम शुरू नहीं हुआ है मंडी में। और ये है कि 6 नंबर ब्लॉक VIP ब्लॉक बनेगा, और इंशाल्लाह जी नहीं टेंडर वेंडर कुछ नहीं मिला भाई। कल हमारे एक फार्मर ये छोड़ दो, 132 गलत फहमी किया भाई, नहीं समझे। यहाँ शो नहीं हो रहा वैसे। हाँ ये मसला है मेरे साथ, होता है नहीं आए पेज में। प्लीज़, एक्चुअली हम मीरपुर में हैं। अच्छा जी, तो मीरपुर में तो मेरा नहीं ख्याल इतनी मेहनत होती होगी या इतना माल होता होगा ऐसा ज़बरदस्त। अभी बस ये चले जाते हैं, फिर इंशाल्लाह बछड़े और आएंगे। इरफान भाई अस्सलाम वालेकुम। जी उसामा कासिम भाई, अभी भी 100 + 110 हो गए थे बल्कि। टुडे यू डन फैबुलस जॉब। शुक्रिया मेहमान मिर्ज़ा भाई, शुक्रिया भाई। प्राइस ना पूछें भाई, प्राइस ना पूछें, प्राइस खुद आके खुद पूछें, हमें प्राइस नहीं पता होता। नहीं भाई, झूठ नहीं बोल रहे भाई, झूठ क्यों बोलेंगे आपसे भाई। ये लाइन में खड़े हुए हैं बछड़े, बस ये आने वाले हैं इंशाल्लाह। यहाँ बछड़े खड़े हुए लाइन में, और यहाँ बछड़ियाँ खड़ी हुई हैं भाई। वालेकुम अस्सलाम, कोई मसला नहीं भाई, रिप्लाई करने के लिए खड़े हैं। यार भाई, इसका कलर देखें माशाल्लाह, बछड़ी का कितना खूबसूरत है माशाल्लाह। ये ज़्यादा कर लेंगे माशाल्लाह भाई। बछड़ियाँ आना शुरू हो गई हैं।
माशाल्लाह भाई, ये अलग बछड़ियाँ भाई, वो अलग बछड़ियाँ थी। माशाल्लाह भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह भाई। इंशाल्लाह लाइव जब तक चलेगा, जब तक पैकेज है। पैकेज पता नहीं अब कब ख़त्म होने वाला है। 1K के ऊपर ये वीडियो बना रहा हूँ तो खत्म हो गया, कर दे कमर में दर्द हो गया। अरे यार, ये ब्लर क्यों हो गया? माशाल्लाह। अरे यार वोट किसको देना है भाई? जब वोट की टाइमिंग आएगी इंशाल्लाह दे देंगे भाई। रेहान बहुत तेज़ है। रेहान हमारे भाई हैं भाई। सौदे नहीं हो रहे भाई अभी। हो सकता है हो रहा हो भाई, जो इरफान भाई उनके पास आ रहे हो भाई लोग। हम तो यहाँ लाइव कर रहे हैं। अभी तक कोई सही माल आया? हाँ भाई, शुक्रिया भाई। भाई ये सही माल ही आ रहा है सारा, और क्या माल आएगा सर? ये ब्लर पता नहीं क्यों आती है एक तो। बस पता नहीं भाई क्यों तेज़ होती है इतनी। बछड़े भी माशाल्लाह से तेज़ ही हैं भाई, कोई कमी नहीं है। हैदर भाई क्या आप प्राइस पूछ रहे हैं? आप खुद आके विज़िट करें फिर प्राइस खुद पूछें। प्राइस हम लोग नहीं पूछते भाई, ना बताते हैं पूछ के ऐसे।